अब इधर देख लो, ये 3 जबरदस्त वेबसाइट्स यूज कर लेना अगर अपने वीडियोस को जबरदस्त तरीके से एडिट करना चाहते हो। नंबर 1 PSDLY, यहाँ तुम्हें सिनेमैटिक लट्स, आफ्टर इफेक्ट्स टेम्पलेट्स, सिनेमैटिक फॉन्ट्स और वीडियो एडिटिंग प्लगइन्स फ्री में मिल जाते हैं। नंबर 2 BBC साउंड इफेक्ट्स, यहाँ इतने सारे साउंड इफेक्ट्स की कैटेगरीज है कि एक्सप्लोर करते करते थक जाओगे। नंबर 3 क्रिएटर सेट, यहाँ इतने सारे ग्रीन स्क्रीन मीम टेम्पलेट्स हैं कि स्क्रॉल करते रह जाओगे। और ऐसी सिमिलर वेबसाइट्स ये नहीं। अब इसे अपने दोस्तों को बताने के साथ साथ भाई को फॉलो कर लो, क्योंकि तुम्हारी लाइफ तो मैं आसान बना के रहूंगा।